सो आज हम बनाएंगे मुरादाबादी पुलाव के साथ जो चटनी होती है ऑथेंटिक डिश, वो बनाने वाले हैं आज। तो चलो बनाते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे 2 टमाटोज़ और लहसुन की कलियाँ 2-3, उसको हम फटाक से ग्राइंडर में डाल देंगे। और उसके अंदर फिर हम डालेंगे लाल मिर्ची की बुक्की, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं डालनी है। फिर उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा, जो कि टेस्ट इन्हेंस कर देगा पूरा। फिर उसके बाद डालेंगे हम नमक थोड़ा सा, फिर थोड़ा सा विनेगर, जो थोड़ा सा खट्टापन लाएगा हमारे चटनी में। और उसके बाद अभी चलो इसे पेस्ट कर लेते हैं। तो अब ये पेस्ट बनने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा। इसके अंदर पानी ज़रा भी ऐड नहीं करना है, क्योंकि हमारे टमाटोज़ में ऑलरेडी प्यूरी होती है, तो उसके प्यूरी से ही बनेगा ये पूरा। तो और ऐसी डिशेस के लिए गाइस सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और लाइक कीजिए। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के बाय।